All of you, so we were doing exercise 7.2. I think we are on the second last question of the exercise, that is question number 7. So let us continue from there. 7.2 exercise, question number 7. ABC is a right angle at A. A the right angle here, that is A complex pixel, you can put B and C and it. Want to find angle B, angle C, if it is given that AB is equal to AC given to us, and we want to find the value of angle B and angle C. Now see, here I have writing given to you. The reason being, it is solution. That means wherever we have to find something, that is not to the, you can say, proof or theorem. This is just simple a solution. Jia, am I audible? Jia, I'm audible. Jia, koi reaction nahi aa raha. Gurpal Singh, am I audible? Just raise your thumb so that I can continue. Okay. चलिए सो वी वॉन्ट टू फाइंड दैट मीन्स सम सोल्यूशन शुड बी देयर सो इंस्टेड ऑफ राइटिंग प्रूफ आई एम गोइंग टू राइट सोल्यूशन सो हाउ टू टेक इट सोल्यूशन लेट मी टेक ए बी इक्वल टू ए सी गिवन इज टू बी यूज्ड दिस ए बी इज इक्वल टू ए सी एंड इन अ ट्राइंगल इफ टू साइड्स आर इक्वल देन बेस एंगल्स आर ऑल्सो इक्वल सो दैट मीन्स एंगल वन This implies angle 1 is equal to 2. Reason being, angles opposite to equal sides are equal. Angles opposite to equal sides are equal. Right? This reason I am writing. You know, whenever we have to find some angle of a triangle, only one thing that is with us is angle sum property. So applying it in triangle ABC by angle sum property. If I'm using angle sum property, I will be having angle A plus angle B plus angle C equal to 180. A is 90, angle B I'm taking it to be 1 and 2, C I'm taking to be 2. Let it be equation number 1. In equation number 1, we have derived one result that angle 1 and 2 are equal. So replace 2 by 1. Let us replace angle 2 by 1. This is 2 times angle 1, 180. So 2 times angle 1, 180 minus 90. 2 times angle 1 is 90. So angle 1 is 45. So by doing the calculations, we are calculating angle 1 to be equal to 45. And it is derived in equation number 1 from 1 that 1 and 2 are equal. And if 1 is 45, so is 2. Hence, answer aaya ab humare paas. Hum yehi keh sakte hain isko. This is the answer. Right? Chaliye. Let us start with 8th question of the exercise. Question number 8. Show that angles of an equilateral triangle are each 60 degrees. We all know that in equilateral triangle, each angle is of measure 60 degrees. Now we'll prove it. Right? So let us write our given and to prove. Given an equilateral triangle ABC. To prove angle A equal to angle B equal to angle C, all are 60 degrees. This is to prove that all the angles, angle A, angle B, and angle C, their answer is 60 degrees. Chaliye, let us start with the proof.
यू नो इक्विलेटरल ट्राइंगल जो होता है वो आइसोसेलेस तो है ही, दैट मीन्स अगर तीनों के तीनों साइड्स इक्वल है तो उसमें से दो साइड्स तो इक्वल होंगी होंगी. सो आई विल टेक देम टू एट ए टाइम. सो आई विल राइट एज ए बी सी इज एन इक्विलेटरल ट्राइंगल, देयरफॉर ए बी इज इक्वल टू बी सी इज इक्वल टू ए सी. All sides equal. In equilateral triangle, all sides equal. So you take any two. That means I am taking AB equal to BC. If AB is equal to BC, then angle 1 is equal to angle 2. All will agree. Reason being, angles opposite to equal sides are equal. So reason you have to mention that angle opposite to the equal sides are equal. Right? AB equal to BC. Now I am taking the next. BC equal to AC. Also, BC is equal to AC. So let me mark here to be angle 3. Now this BC, this is equal to AC. So this means again using the same theorem, I can have angle 1 is equal to angle 3. This is equation number 2. So two equations we have formed by using the concept of equilateral triangle, each sides are all sides equal, and by using the theorem that if two sides are equal in a triangle, then the base angles they will get equal, right? So after producing these equations, we will apply angle sum property in triangle ABC. So in triangle ABC, angle 1 plus angle 2 plus angle 3, yeah, seedha likho aap, angle A plus angle B plus angle C 180. अब replace करो. Angle 1 plus angle 2 plus angle 3 is equal to 180. Using angle sum property. Now, you can see in the two equations that we have derived earlier, that this angle 2 and angle 3, their values that they are equal to 1. So let us replace angle 2 and angle 3 by angle 1. एक इक्वेशन से कभी तीन चीजों की वैल्यू नहीं निकल सकती. इफ इक्वेशन इज सिंगल देन सिंगल वेरिएबल इज फाइंड आउट. सो दैट्स व्हाई आई एम रिप्लेसिंग द होल इक्वेशन, आई एम कन्वर्टिंग द होल इक्वेशन इन सिंगल एंगल, दैट इज एंगल 1, बाय यूजिंग इक्वेशन यूजिंग 1 एंड 2. सो 3 टाइम्स एंगल 1 180. एंगल 1 इज 180 बाय 3, सो एंगल 1 इज 60. So as angle 2 is equal to angle 1, so 2 be 60 ho gaya. 3 is equal to angle 1, so 3 be 60. So angle A, that is angle 1, 60. Angle B, that is angle 3, 60. Angle C, that is angle 2, that is 60. And hence we have proved, देखो जो चीजें हम 7th में कभी यूज करते थे, नाउ वी आर डूइंग देयर प्रूफ. ये बात हम बहुत पहले से हमें पता है कि इक्विलेटरल ट्रायंगल में ऑल एंगल्स दे आर इक्वल टू 60 डिग्रीज, एंड टुडे वी हैव प्रूव्ड इट दैट इट्स प्रूफ इज देयर दैट हाउ द एंगल ऑफ ईच एंगल ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल इट कम्स आउट टू बी 60 डिग्री, राइट. सो दिस इज ऑल अबाउट दिस एक्सरसाइज. नाउ वी विल स्टार्ट विद द नेक्स्ट एक्सरसाइज, एक्सरसाइज 7.3. Let me start the first question of 7.3 exercise. Exercise 7.3, question number first. But the question is, let us read out the statement. ABC and DBC, they are two isosceles triangles. So one is a triangle ABC, in which another triangle is there, which is DBC, and both the triangles, yes Anshya, ma'am, Anu ma'am ne 3 questions kara diye the is exercise 7.3 ke. okay, yes ma'am, ek bar thode se repeat kar deti hu main, if you agar chahte ho to, if it is okay then we move further. JJ sister, should I repeat or पूछ लेते हैं, अगर तो कहते हैं तो थोड़ा थोड़ा करवा देती हूँ, ज्यादा नहीं. ठीक है, फोर्थ क्वेश्चन. यस मैम, थोड़ा सा रिपीट कर दो. थोड़ा सा कर देती हूँ, ज्यादा आपको आते होगा. मैं गिवन टू प्रूफ छोड़ के सिर्फ आपको हिंट्स वगैरह दे देती हूँ. सो आप यहाँ पे देखो,
एबीसी एंड डीबीसी आपके पास आइसोसेलेस ट्रायंगल्स हैं, जिसमें कि अगर ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो इसका मीनिंग क्या हुआ? आइसोसेलेस ट्रायंगल का क्या मीनिंग होता है? इसकी दो साइड्स इक्वल है, मुझे देखने दो, अभी काफी कुछ हमारा पढ़ा है, एक्सरसाइज फोर्थ एक्सरसाइज फुली पढ़ी है। चलो मैं फोर्थ से ही शुरू करूंगी फिर, क्योंकि अभी हमारा काम काफी पड़ा है। सो लेट मी, बाद में बता दूंगी अगर कोई प्रॉब्लम हुई बीच में से। थ्री कंप्लीटेड है, मतलब फुली डन है, कुछ कोई पार्ट तो नहीं रहता किसी का, फुली डन है, ठीक है, बाद में बता दूंगी, पहले नेक्स्ट क्वेश्चन शुरू करते हैं, क्योंकि मैं देख रही हूँ, मुझे लगा था ये लास्ट एक्सरसाइज है, बट वन मोर एक्सरसाइज इज नीडेड। एक्चुअली लास्ट टाइम जब बोर्ड का डिलीटेड सिलेबस आया था उसमें 7.4 डिलीट हो गई थी, इसलिए दिमाग में नहीं रहा, बट 7 अभी तक डिलीटेड सिलेबस आया नहीं है, सो फॉर अकॉर्डिंग टू दैट वी हैव टू डू 7.4 ऑल्सो राइट नाउ। बाद में पता नहीं क्या होगा, कौन सा डिलीट हो जाए, क्या पता हम कोई चैप्टर पूरा कर चुके हों और वो पूरा ही डिलीट हो जाए, जैसे कि यूक्लिड सिमेट्री, जो कि हमें बिल्कुल अच्छा लगता नहीं है, वो बच्चे चाहते होते हैं कि पता नहीं कहाँ से अपनी अपनी थ्योरीज लेके आ गया ये जाए, पिछली बार डिलीट हो गया था। चलो एनी हाउ, कोई बात नहीं। क्वेश्चन नंबर 4, BE and CF are two equal altitudes of triangle ABC. There is a triangle ABC in which BE and CF, they are the two altitudes given. Triangle ABC in which BE perpendicular to AC and CF perpendicular to AB. BE and CF, they are two equal altitudes, and moreover, BE is equal to CF. To prove ABC is isosceles, ABC is isosceles triangle. ABC is isosceles, S missing here, isosceles triangle. अब देखो ये क्वेश्चन हमने ऑलरेडी किया हुआ है, एक्सरसाइज 7.2 का क्वेश्चन है, बट द थिंग इज इन दैट एक्सरसाइज वी हैव डन इट विद द डिफरेंट क्राइटेरिया, आई थिंक AAS। दिस टाइम ही इज सेइंग यूजिंग RHS रूल यू हैव टू, यू कैन से प्रूव दिस थ्योरम। पेपर में अगर आ जाता है कि आपको इसको RHS रूल से करना है, तो आप फिर तो ये क्वेश्चन उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना की बाकी एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट है। बट अगर पेपर में आता है कि शो दैट एबीसी इज आइसोसेलेस, तो आप जो पीछे हम कर चुके हैं उस मेथड से भी कर सकते हो, वो मेथड ज्यादा इजी आपके लिए रहेगा अगर कोई रूल नहीं लिखा होता। बट इफ इट इज मेंशन यू हैव टू डू इट विद RHS रूल, देन दिस इज इक्वली इंपॉर्टेंट। सो लेट अस प्रूव, डू द प्रूफ बाय यूजिंग RHS रूल। अब देखो जरा, ऐसे क्वेश्चन दो थे आई थिंक, तो एक में बी इक्वल टू सी एफ दिया था, ए बी इक्वल टू ए सी प्रूव करना था, एक में ए बी इक्वल टू ए सी दिया था, बी इक्वल टू सी एफ प्रूव करना था, ये दो क्वेश्चन थे, और मैंने दोनों में ही ये वाले ट्राइंगल्स लिए थे, इफ यू रिमेम्बर, ऊपर वाले ट्राइंगल, ठीक है। बट दिस टाइम इफ आई टेक दीज टू ट्राइंगल्स, देन एक तो बी इक्वल टू सी एफ आ जाएगा, राइट। अब रूल कौन सा है? RHS, RHS रूल में 90 डिग्री एंगल चाहिए, 90 डिग्री एंगल इज देयर, 90 डिग्री एंगल इज देयर, ओके, सो साइड दे आर इक्वल, बट हाइपोटेन्यूज जो बन रहा है इस ट्राइंगल का, दैट इज ए बी, और दूसरे ट्राइंगल का ए सी, हमें RHS रूल में वो दोनों हाइपोटेन्यूज इक्वल चाहिए, बट यहाँ पे हाइपोटेन्यूज इक्वल नहीं लिखे जा सकते। अगर मैं दूसरे ऊपर वाले ट्राइंगल लेती हूँ, वही जो प्रीवियसली हमने लिए हुए थे पिछले क्वेश्चन में, अगर हम वही ले लेते हैं, तो ये जो हाइपोटेन्यूज हम इनको इक्वल यूज नहीं कर सकते। क्यों नहीं यूज कर सकते? बिकॉज इन्हीं हाइपोटेन्यूज को, दैट मीन्स ए बी एंड ए सी को, तो हमने इक्वल प्रूव करना है, तो जो प्रूव करना है उसको यूज कैसे कर सकते हैं? इसलिए हमने इस क्वेश्चन को RHS रूल से करने के लिए हमें ट्राइंगल्स कोई और लेने पड़ेंगे। हाँ, अब मैं आपको इतना पार्ट ऑफ फिगर रफ करती हूँ। आई विल टेक दीज टू ट्राइंगल्स, वाई सो? बिकॉज बाय टेकिंग दीज टू ट्राइंगल्स, एक तो मेरा गिवन भी यूज हो जाएगा, बी इक्वल टू सी एफ, एक मुझे 90 डिग्री भी मिल जाएगा, एक हाइपोटेन्यूज भी मिल जाएगा। And when three things are with us, right angle, hypotenuse and side, then easily we can prove the theorem, prove the question, prove the requirement by using RHS rule. So I'm taking these two triangles. In triangle BFC, BFC बाहर से लिया, दूसरा CEB, वो भी हमने बाहर से लिया।
BFC and CE. Taking these two triangles BFC and CEB, let us prove their congruency. हमें RHS rule लगाना है, ध्यान में रखना, इसीलिए मैंने बाकी part figure का रब कर दिया, because RHS rule इसी part में लग सकता है. So, एक तो 90 degree चाहिए, very easy, I can write 1 and 2 90, F और E सामने सामने, बिल्कुल सामने सामने, so angle 1 equal to 2, 90 degree each, this is given. Now, I can use BF, नहीं, इसमें से altitude कौन सा, FC, इसमें से EB. If you see the given, they are equal. FC is equal to EB, altitudes are given. तो एक side भी आ गई. अब इस triangle का hypotenuse कौन सा बन रहा है? अगर मैं ये rub कर दूँ, तो इस triangle का hypotenuse 90 के opposite ये वाला. और अगर मैं इस triangle को दोबारा से बनाऊँ, इस triangle का altitude यानी कि 90 के opposite यानी कि ये वाला. तो इसका मतलब ये हुआ कि दोनों के पास जो हमें नीडेड है, दोनों का हाइपोटेन्यूज इक्वल होना चाहिए. फिगर इज टेलिंग दैट दे आर दैट इज इक्वल. व्हाई सो? बिकॉज दिस सीम्स टू बी द हाइपोटेन्यूज व्हिच इज आर हाइपोटेन्यूज अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. दैट सीम्स टू बी द कॉमन साइड ऑफ बोथ द ट्राइंगल. सो आई एम राइटिंग हियर बीसी इज इक्वल टू बीसी कॉमन कॉमन साइड. नाउ यू चेक वन एंगल विद 90 डिग्री, one hypotenuse and one side of a triangle, if they are equal to one right angle, one side and one hypotenuse of the another triangle, then we can write by RHS rule, triangle BFC, it is congruent to triangle CEB. Triangle BFC is congruent to triangle CEB. इस रूल ने पंगा डाला, अदरवाइज क्वेश्चन ऊपर वाले दो ट्राइंगल्स लेके बड़ी आसानी से हमने कर लिया था पिछली एक्सरसाइज में. जस्ट बिकॉज ऑफ दिस रूल वी आर फाइंडिंग सम डिफिकल्टी. वी हैव टू टेक द ट्राइंगल्स फ्रॉम द लोअर साइड, अदरवाइज इट्स इजी, इट्स इट विल बी गुड फॉर यू इफ यू डू इट विद द अनदर टू ट्राइंगल्स एट आर अपर साइड इफ द रूल इज नॉट मैंशनड. बट इफ द रूल इज मैंशनड then you have to act accordingly, right? Chaliye, let us start with question number 5. Question number 5. Fifth question is, draw AP perpendicular to BC, show that angle B equal to angle C. देखो क्या कह रहा है? ABC is an isosceles triangle, writing the given side by side, in which AB equal to AC. So I'm writing directly AB equal to AC. AP perpendicular to BC draw. So AP perpendicular to BC, this is also one of the given, that AP perpendicular to BC. And to prove angle B equals to angle C, we want to prove angle B is equal to angle C. हमने angle B and angle C इन दोनों को equal prove करना, ठीक है? Easy है. आगे जो मैंने थ्योरम करवाया था उसके साथ उस इसके साथ का हमने थ्योरम किया हुआ है, जिसमें हमने प्रूव किया था दैट इन केस ऑफ आइसोसेलेस ट्रायंगल द एंगल्स ऑपोजिट टू द इक्वल साइड्स आर इक्वल. दिस इज दैट थ्योरम ओनली जो अभी हमने किया, प्रूव करते हैं. बस इसमें थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा, हमें इस गिवन के अकॉर्डिंगली चलना पड़ेगा. सो आई एम टेकिंग टू ट्राइंगल्स. इन ट्राइंगल ए पी बी, आपको याद होगा वहां पे मैंने कंस्ट्रक्शन की थी, और मैंने कंस्ट्रक्शन कैसे की थी, परपेंडिकुलर नहीं लिया था, मैंने कहा था बाइसेक्टर ऑफ एंगल ए, उसने परपेंडिकुलर ले लिया. इन ट्राइंगल एपीबी एंड ट्राइंगल एपीसी, सो फर्स्ट ऑफ ऑल एबी इक्वल टू एसी, दिस इज गिवन टू अस. एपी इक्वल टू एपी, दीज आर द कॉमन साइड्स, एंड मोर ओवर दिस इज एंगल वन एंड एंगल टू 90 डिग्री, बिकॉज दे आर परपेंडिकुलर ना, एपी परपेंडिकुलर टू बीसी. So one is equal to 290 degree each. Likho given. Dekhe kaun sa rule bana?
AB, AP, angle 1. This is AB, this is AP, angle 1. 90 degree, जब भी एंगल 90 डिग्री वन यूज करो ना, एक बार चेक जरूर कर लो, क्योंकि आरएचएस के चांसेस होते हैं ज्यादा जब 90 डिग्री होता है. दिस इज 90 डिग्री, दिस इज हाइपोटेन्यूज, 90 के ऑपोजिट ऑलवेज हाइपोटेन्यूज एंड वन साइड. सो नेचुरली बाय आरएचएस रूल दिस ट्राइंगल एपीबी गेटिंग कॉन्ग्रुएंट टू एपीसी. ट्राइंगल एपीबी गेटिंग कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल एपीसी. सेम थ्योरम. We did this theorem by making the construction that draw AP angle bisector of angle A, and here he is giving us the construction that draw AP perpendicular to BC and act accordingly. Chaliye. So this is all about the three exercises of the congruency in which we have discussed the different you can say rules of congruency of triangles. That means SSS rule, SAS rule, AAS, ASA, RHS. These are the five rules on the basis of which we have done the three exercises. Now the next exercise that we will start, that means exercise 7.3. For that we have to do certain inequalities of the triangles. So let me tell you what is the meaning of the word inequality. First of all, let me make the heading. Inequalities I said your homework is complete. And if a child has not completed the homework, usko kya kehte hain fir hum? JJ sisters, I write that you have completed, your homework is complete. अगर किसी बच्चे का homework complete ना हो तो उसको क्या बोलते हैं? मैम, इस homework is incomplete. Your homework is incomplete. बिल्कुल ठीक. ठीक है? Similarly, if I say x plus y is equal to 2, there is a sign of equal. So this is called equality. But if I say that x plus y not equal to 2, this is called inequality. Inequality means जब दो चीजें equal ना हो, और इसी concept से कि दो चीजों का equal ना होना उसको हम inequality बोलते हैं. Inequality is that in which two things are not equal, then there are two possibilities. अगर दो चीजें equal नहीं है तो possibility क्या होती है? Either the first is less than other, or the first is greater than other. Agree? Either the first is lesser than other, or the first is greater than other. These are called inequalities in which we don't have the sign of equal to. We are not knowing that they are equal or not. One is greater than the other, or the one is lesser than the other. इसको हम inequality बोलते हैं. अब ये तो हुआ मीनिंग ऑफ इनइक्वालिटी क्या है. नाउ इन केस ऑफ ट्राइंगल व्हाट विल बी द इनइक्वालिटीज, लेट अस डिस्कस. मैंने आपको जो एग्जांपल दिया दैट आई हैव टेकन इट फ्रॉम अलजेब्रा, सिंपल नंबर्स में से कि x plus y either it be less than 2 और x plus y either it be greater than 2. और ट्राइंगल्स में क्या होगा? ट्राइंगल्स में ऐसे होगा दो साइड्स का सम तीसरी साइड से छोटा बड़ा, ऐसे कुछ होगा. सो देखें जरा क्या है ट्राइंगल इनइक्वालिटीज. So let me discuss it from page number 130, theorem number 7.6. Actually, he has given us it in the theorems form. These theorems are not to be proved. This is not proof. We will just remember the results. So I am going to start with theorem 7.6, page number 150. Explanation of theorem 7.6. This is theorem 1.6 is one of triangular inequality. ठीक है, हम triangular inequalities करने लगे हैं. तो ये जो theorem 7.6 है, ये एक तरह से एक triangular inequality है. क्या है? Let us see. If two sides of a triangle are unequal, then angle opposite to the larger side is larger. देखो, मान लो हमारे पास AB, C
सी एक ट्राइंगल है जिसमें कि ए बी एंड ए सी अनइक्वल साइड है. तो मैंने पहले बोला अगर दो चीजें अनइक्वल हैं तो पहली दूसरी से बड़ी होगी या दूसरी पहली से बड़ी होगी. इन विच वन साइड इज लार्जर देन द अदर. सपोज ए बी इज लार्जर देन द अदर. मैंने अकॉर्डिंग टू थ्योरम लिखा, उसने कहा इफ टू साइड्स ऑफ अ ट्रायंगल आर अनइक्वल देन एंगल ऑपोजिट टू द लार्जर साइड इज लार्जर. मुझे लार्जर साइड चाहिए थी तो मैंने लार्जर साइड ये ले ली. वट दिस इनइक्वालिटी इंप्लाइज, दिस इंप्लाइज दैट एंगल ऑपोजिट टू लार्जर, ये ए बी साइड है मैंने लार्जर ली है, इसके ऑपोजिट एंगल कौन सा बेटा है एंगल सी, दिस विल बी लार्जर ए सी के ऑपोजिट एंगल. एंगल ऑपोजिट टू द लार्जर साइड इज ऑलवेज ऑलवेज लार्जर. बड़ी साइड के ऑपोजिट जो एंगल बैठा होता है वो हमेशा बड़ा होता है. फर्स्ट थिंग इनइक्वालिटी दैट यू विल कीप इन माइंड, इफ द साइड इज लार्जर देन एंगल ऑपोजिट टू दैट साइड इज ऑल्सो लार्जर. ग्रेटर ग्रेटर ही रहा, ठीक है, लेस नहीं बना. एंगल ऑपोजिट टू, एंगल हमेशा ऑपोजिट वाला लेना होता है, साइड के ऑपोजिट का एंगल लेना होता है. एंगल ऑपोजिट टू लार्जर साइड, सो अगर ए बी ए सी से बड़ा है तो ए बी के ऑपोजिट का एंगल दैट मीन्स एंगल सी इट शुड बी ग्रेटर देन एंगल बी, राइट. तो ये हमारा सबसे पहला ट्रायंगुलर इनइक्वालिटी विच इज इन द फॉर्म ऑफ थ्योरम ऑन पेज नंबर 150. लेट मी टेल यू द सेकेंड इनइक्वालिटी. हम ऐसे भी कह सकते हैं कि एंगल ऑपोजिट टू द स्मॉलर साइड इज स्मॉलर. कैसे, अगर ए सी ए बी से स्मॉलर है तो ए सी के ऑपोजिट का एंगल ए बी के ऑपोजिट के एंगल के स्मॉलर होगा. दोनों तरह से याद रखनी है, इफ द साइड इज स्मॉलर देन इट्स ऑपोजिट एंगल विल ऑल्सो बी स्मॉलर देन द अदर एंगल. इफ द साइड में रिलेशन क्या है, साइड इज ग्रेटर देन द अदर साइड देन द एंगल्स के बीच में रिलेशन भी ग्रेटर देन का होगा. अगर साइड्स में ग्रेटर देन का तो ऑपोजिट एंगल्स के बीच में भी ग्रेटर देन का, ऑपोजिट एंगल आई एम टेलिंग. अगर साइड्स में लेस देन का तो ऑपोजिट के ऑपोजिट एंगल्स के बीच का रिलेशन भी लेस देन का, ठीक है. चलिए नाउ देयर इज वन अनदर इनइक्वालिटी दैट इज इन द फॉर्म ऑफ थ्योरम 7.7. अच्छा, इसका कन्वर्स है, 7.7 इज इट्स कन्वर्स. एक बताती हूँ कैसे. इफ आगे क्या होता था, ये गिवन होता था एंड दिस इंप्लाइज, ये गिवन हो तो ये इंप्लाई होगा. अब क्या है, इफ इन ए ट्राइंगल टू एंगल्स आर इक्वल, नहीं, इफ इन ए ट्राइंगल वन एंगल इज ग्रेटर देन द अनदर एंगल. If it is given, उल्टा हो गया ना यहाँ पे, then side opposite to larger angle B, इसके opposite side AC, greater than side opposite to the larger angle C के opposite A. That means converse is also true. अगर angles के बीच में greater का relation है तो उनकी opposite sides के बीच में भी greater का ही होगा, और अगर angles के बीच में less का relation है तो उनके ऑपोजिट साइड्स के बीच में भी लेस का होगा. दोनों तरह से चलेगा, साइड्स के रिलेशन से एंगल्स का रिलेशन डेवलप होगा और एंगल्स के रिलेशन से साइड का रिलेशन डेवलप होगा. एम आई क्लियर टू यू पीपल. वी हैव डन टू ट्रायंगुलर इनइक्वालिटीज, ट्रायंगल इनइक्वालिटी नंबर 7.6, थ्योरम 7.6, एंगल्स ऑपोजिट टू द लार्जर साइड इज लार्जर, थ्योरम 7.7, साइड ऑपोजिट टू द लार्जर एंगल इज लार्जर, ठीक है. तो अब हम मैं आपको बताने जा रही हूँ थर्ड इनइक्वालिटी. Third inequality is sum of any two sides of triangle is greater than the third side. ये तो हमने आगे भी किया हुआ है. आपको याद है सेवेंथ में हम क्वेश्चन करते होते थे कि हमारे पास कुछ साइड्स दी हुई हैं, हमें बताना होता था कि whether these sides are forming triangle or not. But rule is told to you people that always check that if sum of two sides taken in order is greater than the third side or not. If it happens in order in every case, then we say that it is forming a triangle. That's why there is one triangular inequality that the sum of two sides of a triangle taken in order. Let me take ABC. AB plus BC is always greater than AC. Similarly, BC plus AC greater than AB, and AC plus AB greater than BC.
any two sides, if you are taking it taking them in order, then the relation will be sum of those two sides will always always greater than the third side. Do sides ka sum hamesha teesri side se bada hoga. So these are the three triangle inequalities. One is theorem 7.6, another is 7.7, and third is another is 7.7, theek hai, and third is 7.8. In the form of three theorems, three triangular inequalities, three results you have to remember. Proof is not required for these theorems, so you can leave the proof. We will not discuss the proof in the class. Chaliye. Now, the next exercise is based on the triangular inequalities. So, hardly 1 minute is left. So, let us revise these. पहले मैं पूछ लेती हूँ थोड़ा सा किसी से, देखते हैं अगर टाइम बचा तो. गुरुपाल, यस गुरुपाल सिंह, अनम्यूट योरसेल्फ. यस मैम. व्हाट इज द फर्स्ट ट्रायंगल इनइक्वालिटी दैट वी हैव डिस्कस राइट नाउ? यस गुरुपाल सिंह, नो आंसर. सुना नहीं आज आपने लेक्चर अच्छे से? Unmute yourself and give me the answer. Yes, ma'am. Hanji, what the first triangle inequality we have discussed? No reaction. Tanveen Kaur. Yes, ma'am. What is the first triangle inequality we have discussed? Ma'am, that if two sides of a triangle are unequal, then the angle opposite to the larger side is larger than the angle opposite to the smaller side. बिल्कुल ठीक. Angle greater than the larger side will always be greater than the angle opposite to the larger side. हाँ जी, JJ sisters. जिया जानवी, unmute yourself. Yes, ma'am. जिया जानवी, सेकंड हमने कौन सा किया था? ma'am, in triangle the side opposite to the larger angle is longer. Side opposite to the larger angle is larger. ये जिया बोल रही थी कि जानवी? ma'am, जिया. जानवी आप बोल लो, सेम आवाज में थोड़ा डिफरेंस होगा, मैं नोटिस करना चाहती हूँ. जानवी. ma'am, in the unequal triangles the side opposite to the larger angle is longer. oh my god, no difference in the voice also. ये तो कोई पहचान ही नहीं सकता, ऐसे लगता है कि जिया ही दोबारा रिपीट कर रही है. एनी हाउ, सो आर थर्ड जो हमने ट्रायंगुलर इनइक्वालिटी की, लेट मी डिस्कस दैट आल्सो. अर्शदीप कौर, अर्शदीप बच्चे रिपीट, व्हाट इज द थर्ड ट्रायंगुलर इनइक्वालिटी? सम ऑफ टू साइड्स इज ऑलवेज ग्रेटर देन द थर्ड साइड. टू साइड्स ऑफ अ ट्रायंगल इज ऑलवेज ग्रेटर देन द थर्ड साइड. So, ये हमारी ट्रायंगुलर इनइक्वालिटीज हैं. 7.4 एक्सरसाइज इज ट्रूली बेस्ड ऑन. हाँ जी गुरपाल सिंह जी, कुछ कहना चाहते हैं, इनसे पूछ के फिर चलते हैं. हाँ जी गुरपाल सिंह, गुरपाल फटाफट से बच्चे पूछ लो, टाइम इज ओवर नाउ इफ यू वांट टू आस्क. मैम सेकंड इनइक्वालिटी समझा दो एक बार. सेकंड फर्स्ट वाली का कन्वर्स है. वहां फर्स्ट वाली में मैं कहती हूँ अगर साइड बड़ी है तो उनके ऑपोजिट का एंगल बड़ा होगा. सेकंड वाली में मैं कहती हूँ अगर एंगल बड़ा है तो उसके ऑपोजिट की साइड बड़ी होगी. हाँ जी गुरपाल सिंह, ओके. चलिए, दिस इज ऑल अबाउट विद टुडेज लेक्चर. सो आई होप यू आर मेंटेनिंग योर नोटबुक साइड बाय साइड एंड यू आर टेकिंग वेरी गुड केयर ऑफ योर सेल्फ. सो विद दिस होप we will continue the lecture tomorrow. I am going to end the meeting.